ले ली वो। तो हजी हटाई नहीं बोल कर हटाई जाने देख रहा था बरकत नहीं है रियल वीडियो से आजमा साची बात है मारे जूदू बरकत दूध शूट करी वो का अच्छे करू दो यो सिंजो उसे पड़ी क्यों पड़ी जी बांगन कबाब मंगा कहिए अब हमें तो हॉट टेम्पर बनी वो मारे तो रेडी है बोल का टायर पर बोल का चल रहा ही नहीं जो सुनो इन्हीं गाड़ी में आज कैमरी ना बोले जो रिम सिकट परवाह नहीं है गाड़ी काके नौशी नहीं मन लागतो नहीं कोई नौशी ना विंटर अरे भरतात आपला सिग्नल पुढे